क्या आपने सुना पार्लियामेंट में हमारी यूनियन मिनिस्टर फॉर एनवायरनमेंट ने एक अजीब और शॉकिंगली बात बोल दी है। उनका कहना है कि जनवरी से नवंबर का दिल्ली का एवरेज एक्यूआई 213 से घटकर 187 हो गया और 2025 में ना एक भी दिन एक्यूआई 450 नहीं हुआ। भाई एक्यूआई 50 से ऊपर हार्मफुल होता है और 100 के बाद मॉडरेट हार्मफुल, 200 के बाद पुअर और 300 के बाद तो वेरी पुअर और 400 के बाद तो सीवियर हो जाएगा। इवन हो चुका है। जो अक्टूबर से आज तक एक्चुअल एवरेज है ना वो 276 के पास है। यही लोग कन्वीनियंटली इग्नोर कर रहे हैं। 450 नहीं हुआ, इसको अचीवमेंट बना के प्रेजेंट कर रहे हो। पराली का कोई रियल सॉल्यूशन निकला है? स्टेट्स को बिठाकर कभी कुछ किया है? सच ये है कि ना दिल्ली के लोग सांस बड़ी मजबूरी में ले रहे हैं और ये डेटा का क्रिकेट स्कोर बना के खेल रहे हैं।